जब आप अपनी अंगुलियों की चटखुइयां निकालते हैं तो आपको लगता है कि यह आवाज हड्डियों की होती है, लेकिन ऐसा नहीं है। देखिए, हमारे जोड़ों में एक चकनाहट देने वाला सयाल होता है जिसे साइनोवियल फ्लूइड कहते हैं, जिसमें तहलील शुदा गैसें शामिल होती है। जब आप अपनी अंगुलियों को खींचते या मोड़ते हैं तो आप जोड़ भी खोलते हैं, जिससे एक मनफी दबाव पैदा होता है। ये दबाव बहुत तेजी से छोटी गैस के बुलबुले बनाता है जो आखिरकार फटते हैं और चटकने की आवाज पैदा करते हैं। एक बार जब आप किसी जोड़ की चटखुई निकालते हैं तो दोबारा बबल्स बनने में तकरीबन 20 मिनट लगते हैं, इसीलिए आप फौरन दोबारा वही अंगुली नहीं चटका सकते।